ये हमारे नए पेशेंट है, पहले विजिट है। मिस्टर सिंह है, बॉडी बिल्डर हैं और बॉडी बिल्डिंग की फील्ड में बहुत नाम उठाया है इन्होंने माशाल्लाह। मिस्टर सिंह रह चुके हैं, लेकिन स्क्वाट्स करते हुए इनकी बेल्ट, जो बॉडी बिल्डिंग की लंबर बेल्ट होती है, वो टूट गई थी एक्सीडेंटली, तो इनको डिस्क हर्निएशन हो गया और कमर भी काफ़ी हद तक डैमेज है। फिजियोथेरेपी से कोई फ़र्क ना पड़ने वाला था, ना इनको पड़ा, तो आज ही हमारे पास से हमारे हुज़ैफा स्पाइन क्लिनिक में ट्रीटमेंट के लिए मौजूद है। तो हम अल्लाह ताला का नाम लेकर इनका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। आप रिलैक्स रहिएगा रिजवानुल्लाह, बिल्कुल रिलैक्स रहिएगा। हम अभी कर रहे हैं लंबर ट्विस्टिंग, इसके अंदर थोरेसिक की भी कुछ रिप्स मौजूद हैं। ठीक है, रिलैक्स रहिए। देखिए बराबर हो गई, नहीं हुई, क्लोज करके देख ले इसको, आपको अंदाजा हो जाएगा। गहरा सांस लीजिए। ओके, एक्सेल, बाहर निकालें। वेरी गुड, वेरी गुड। नहीं नहीं, मतलब नीचे गिराना। दोबारा से इनहेल कीजिए, आउट, यस, एक्सीलेंट। नाउ डू इट अगेन। इनहेल कीजिए हवा को फेफड़ों में, लेवल पे। ओके, गहरा सांस लो पेट से, शाबाश शाबाश। आप उधर आ जाए, मैं इधर आ जाए, लेटे रहो, सांस लेते रहो। इनहेल एक्सेल, इनहेल एक्सेल। ना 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 ना, रिलैक्स, बेहोश हो जाओ यार, रिलैक्स हो, कुछ में नहीं है। वेरी गुड। अभी तरफ घूम जाओ आप, सर इस पे आएगा, बॉडी पूरी एज पे चाहिए हमें, आपके किनारे पे, ये हिस्सा खास कर। वेरी गुड। इधर देखो, शाबाश, इसको पकड़ लो, ऐसे रखो, अब रिलैक्स हो जाओ। ठीक है, बैंड दिस वन, ग्रेट जॉब, वेरी गुड। ये पाँव ऐसे सीधा, शाबाश शाबाश। अच्छा जी, ये साइकिल ट्विस्ट कर रहे हैं हम इनकी लंबर 2, 3, 4 और 5 के लिए। सबसे ज़्यादा शिकायत, पेन, डिस्कम्फर्ट इनको वहीं पर ही है हमारे रिजवानुल्लाह को। ओके रिजवान, रिलैक्स हो जाएं, बहुत ज़्यादा। शोल्डर ढीला करें बेटा। ओके, असल में तो मजबूत हो रहा, मुझे ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। कितने अर्से से छोड़ दिया जिम? 5-6 महीने हो गए, पेन में चल रहा। अच्छा, बस ये होता है कि अब ये है कि वो पहले सब नहीं है, लेकिन है। ठीक है, ठीक, समझ गया मैं। अपना हिप्स वाला इलाका सेंटर में रखें, टेढ़े हो गए आप। हाँ, दोनों पेट पर रख लें ऐसे करके, गुड। और अब रिलैक्स हो जाइए। इधर देखें, रुक जाएं, यहाँ ढीला कर लें और लूज लूज लूज, ऐसे ही रहना है, इसी तरह लेटे रहें। जी, अब नेक ट्रैक्शन करेंगे हम पेशेंट की। अभी कितना वेट है आपका? 65 किलो है इस वक्त? 70 kg है। अच्छा ठीक है, गुड। नहीं उठो नहीं। तो भी जी, अब हम हैमर टाइपिंग कर रहे हैं इनकी बैक पे, राइट साइड वाले रिब की एज पे, जहाँ थोरेसिक्स में 7, 8, 9, 10 और 11 है। ASMR का एक हिस्सा है ये, ऑटोनोमस सेंसरी मेरिडियन रिस्पॉन्स पे हम काम कर रहे हैं और इसमें हम ये टूल, वुडन टूल और हैमर इस्तेमाल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिजवान है और मुझे ये मसला हुआ था, मैं एक्सरसाइज कर रहा था, स्काउट लगा रहा था
उसमें मुझे ये मसला हो गया। तकरीबन 5 से 6 महीने हो गए मुझे ये मसला हुआ। मैंने फ़िज़ियोथेरेपी वगैरह करवाई, उससे मुझे फ़र्क पड़ा, लेकिन मतलब ये कि मैं 100% नहीं हुआ। तकरीबन 70% मुझे फ़र्क पड़ा है, 30% अभी भी है। मतलब मुझे ये बैक पेन था। फिर मुझे डॉक्टर साहब का पता चला फेसबुक से, तो फिर मैंने डॉक्टर साहब से रब्ता किया। तो आज मेरा फ़र्स्ट विज़िट है इंशाल्लाह। तो थोड़ा सा मुझे बेहतर महसूस हुआ इंशाल्लाह। और अब डॉक्टर साहब से इलाज करूँगा, तो जिस तरह ये कहेंगे उस तरह करूँगा इंशाल्लाह। अच्छा रिजवान, हुज़ैफ़ा स्पाइन क्लिनिक में आपका बहुत वार्म वेलकम है हमारी तरफ से। और आपसे ज़िक्र हुआ था, आपने कौन सा टाइटल विन किया है स्पोर्ट्स में, बॉडी बिल्डिंग में? सर मैं 2016 में मैंने सिंध जीता था, सिंध जीता था। मिस्टर सिंध। अच्छा, ये जो इंजरी हुई थी आपकी, जो बैक हर्निएशन हुई थी डिस्क की, आप क्या कर रहे थे जो ये एक्सीडेंट हुआ? सर मैं एक्सरसाइज कर रहा था, मैं टाइल्स लगवा रहा था, उसमें स्काउट लगवा रहा था। स्क्वाट्स कर रहे थे? जी सर। तो उसमें मुझे ये हुआ कि वो बेल्ट मैंने लगवाया था तो वो बेल्ट टूट गई थी सर। तो उस वजह से मुझे झटका लगा है, उसके बाद से ये मसला हुआ मेरा। अच्छा, आपकी परमिशन है हम अपने चैनल पे आपकी वीडियो डाल दें? ठीक है सर। चलें, बहुत शुक्रिया। आई विश यू ए वेरी गुड हेल्थ इन फ्यूचर इंशाल्लाह।